जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, गाड़ी है मित्सुबिशी लॉन्सर, ठीक है। गाड़ी में मसला ये था कि गाड़ी मिस फायर कर रही थी। चलती गाड़ी कस्टमर के कॉल मिसिंग करना शुरू हो चुकी थी, ठीक है। हमने सबसे पहले जो इसकी रैंडम चीज़ें आती हैं, इसके कोयल होगी, इंजेक्टर हो गए, प्लग हो गए, हर चीज़ चेक की, तकरीबन सारा कुछ सही था, ठीक है। प्लग भी तकरीबन थोड़ी देर पहले चेंज हुए हैं। प्लग की कंडीशन आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। ये इसमें प्लग लगे हुए हैं। खैर, सब कुछ चेक करने के बाद एक दफ़ा हमने इसके करंट चेक किए। इग्निशन कॉइल तो ऑलरेडी सही काम कर रही थी, जो इंजेक्टर है वो भी अपना पेट्रोल निकाल रहा था, लेकिन इंजेक्टर का जो पल्स होता है उसमें करंट चेक किया, सब कुछ प्रॉपर। देन प्रॉब्लम आ जाती है इंजन के अंदर, ठीक है। इंजन अभी हमने इसका हेड निकाला है बाहर, यहाँ पे 4 सिलेंडर गाड़ी है, ठीक है। ये पानी अभी हेड निकाला है, थोड़ा सा गिरा है हमसे, इसको हम क्लीन कर लेंगे। इसका ये गैसकेट लगा हुआ, गाड़ी हीट नहीं है, कोई मसला नहीं है। गैसकेट जला हुआ है लेकिन गाड़ी हीट नहीं है, ये उसका कलर वगैरह ही होता है, गैसकेट नहीं जला हुआ। खैर, अल्फाज में फ़र्क आ सकता है। उसके बाद ये इसका हेडपड है जी, ठीक है। ये फ्रंट नहीं है, बैक साइड हेड की आपके सामने है, ठीक है। 1 नंबर सिलेंडर टाइमिंग वाली साइड से शुरू कर लिया, ठीक है। सारे वाल बिल्कुल ठीक है। 2 नंबर सिलेंडर, ये वाल खुले हुए हैं, ख़राब नहीं है, खुले हुए हैं, यानी कि वर्किंग में है, आगे टैबलेट लगे हुए हैं। ये 3 नंबर सिलेंडर और ये 4, ठीक है। 3 नंबर सिलेंडर में ये वाल ख़राब हो चुका है, ठीक है, टूट गया है। इसका एक कॉर्नर जो है थोड़ा सा चलने की वजह से ख़राब हो गया है, या ये रस्ट वगैरह काई जो जम जाती है इसकी वजह से। चलते हुए गाड़ी ने मिसिंग स्टार्ट किया है। उसके बाद कस्टमर हमारे पास आया, हमने तकरीबन सारा कुछ चेक किया। दैन इसका हेड खोला है, हेड के अंदर ये फॉल्ट निकला है। अब इसको वाल को या रिप्लेस करना पड़ेगा, या इसका जो थोड़ा बहुत काम है वो करवाएंगे, बाकी भी सारे, ताकि वाल चेक हो जाए। ये तो रिप्लेस करना ही करना है, बाकी भी एक दफ़ा चेक करवाएंगे। दैन इसको फिटिंग करेंगे, नया गैसकेट लगाएंगे और इंशाल्लाह से गाड़ी हमारी स्टार्ट। क्योंकि गाड़ी हमारी हीट नहीं है, हमें इसका फेस वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ गैसकेट नया लगाएंगे। गैसकेट मैं आपको एक दफ़ा निकाल के दिखाता हूँ। अक्सर लोग तो ये भी गैसकेट चला देते हैं, लेकिन अगर खोला है तो फिर नया लग जाए, वो सबसे बेहतरीन चीज़ होती है। जी, इसका गैसकेट हमने निकाल लिया, बिल्कुल सही है, सिर्फ इसका कलर वगैरह ख़राब है, गैसकेट ख़राब नहीं है। गाड़ी ज़रा से भी हीट नहीं है, कोई मसला मसाइल नहीं है। बाकी ये थोड़ा बहुत पानी है, इसको भी हम साफ़ कर देते हैं। दैन टर्निंग शॉक जो है उसका काम है, मुखराता जिसको अरबी में बोलते हैं, मुखराते का काम क्लियर होगा, अपनी फिटिंग करेंगे और इंशाल्लाह गाड़ी हमारी 100% बिल्कुल क्लियर स्टार्ट होगी इंशाल्लाह।